क्या सच में बटरफ्लाई अपने जीभ से टेस्ट नहीं करता है? और क्या छींकते समय दिल रुक सकता है? तो कुछ ऐसे ही फैक्ट आज के वीडियो में बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो। नंबर 1, सच में तितलियाँ जीभ से नहीं अपने पैरों से टेस्ट करती है, क्योंकि उनके पैरों में टेस्ट रिसेप्टर होता है। नंबर 2, सच्ची बात है कि छींकते वक्त इंसान का दिल रुक सकता है, लेकिन 1 सेकंड से भी कम समय के लिए, क्योंकि जब हम छींकते हैं तब बॉडी का प्रेशर चेंज होता है, लंग्स से जबरदस्ती हवा निकलता है। इस प्रेशर चेंज की वजह से दिल रुक जाता है